बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी दोस्तों, तुम देख रहे हो अलग फार्म यूट्यूब चैनल से। अज तुम मालूमात देंगे कंट्रोल शेड की। नज़र भी आ रहा होगा तकरीबन 13 चौबा दिन का चूजा है। तो सुपरवाइजर साहब भी साढ़े नाल पूरी मालूमात लाँगे कि शेड कितने का बनता, ये उन्होंने की तब्दीलियां की, क्योंकि ये पैड्स वगैरह चेंज किए हुए दोबारा नवे लगाए और पूछा कितनी देर बाद लगे ने जेडे जिन्हें पानी डेता वो पैड्स वगैरह। बाकी चूजा माशाल्लाह है 13 दिन का, ये की खर्चे वगैरह होंगे और किन्ने अजकल तैयार हो रहा और किन्ने पाया था चूजा, पूरी मालूमत देंगे। वीडियो में पूरा देख मिनट लाजमी करो कि तुम जेडे भी तेजे दिन कोई क्वेश्चन आता वा सू लाजमी लिखा करो, असी जवाब देंगे इंशाल्लाह ताला। और दिन अगर कोई चीज़ आती है कि सू फलानी चीज़ की वीडियो चाहिए आ, ये पोल्ट्री फार्म हो गया, कंट्रोल शैड हो गया, या डेयरी फार्मिंग कोई भी फार्मिंग है उस भी कोई तुहाडा सवाल हो लाजमी क्यों करो, इंशाल्लाह ताला असीं तुहानूं उहदा पूरा जवाब, और अगर सानूं नहीं भी पता होगा किसी तजर्बे वाले बंदे कोलों असीं तुहानूं पुछ के उहदा पूरा जवाब देंगे इंशाल्लाह ताला। लो जी दोस्तों, यह है जी जानवर की, तुहानूं असीं दिखा दईए एक व्यू। भैया जी 13 दिन का है? हाँ जी 13 दिन का जानवर। लो जी एने भाई जफर इकबाल साहब जेडे कि इस शैड नूं और इस फलाक नूं सुपरवाइज कर रहे हैं, इन्हां को असीं पूरी मालूमात लाँगे कि कितने बाय कितने का शैड आ, और तुहानूं इंशाल्लाह ताला मालूमात पसंद भी आएगी। अस्सलाम वालेकुम जी जफर भाई, की हाल चाल आ? जफर भाई थोड़ा उच्ची बोलना। ये शैड जिहड़ा कंट्रोल शैड आ, ये किन्ने बाय किन्ने का वा? ਦੋਨਾਂ ਸਾਈਡਾਂ ਤੇ 6 ਫੁੱਟ ਉੱਚੀ ਹੈ, 30 ਫੁੱਟ ਇੱਕ ਸਾਈਡ ਤੇ, 30 ਫੁੱਟ ਦੂਜੀ ਸਾਈਡ ਤੇ, 60 ਫੁੱਟ ਹੋ ਗਈ ਤੇ ਫਰੰਟ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸਿਆ 55 ਫੁੱਟ। ਹਾਂਜੀ 55 ਫੁੱਟ, ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ 5 ਫੁੱਟ ਘੱਟ ਘੱਟ ਹੋ ਜਾਂਦੀ, 50 ਫੁੱਟ ਲਾ ਲਓ ਤੁਸੀਂ, ਮਤਲਬ 110 15 ਫੁੱਟ ਪੈਡ ਇਹਨੂੰ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ ਜੀ। ਇਸ ਟਾਈਮ ਬਾਹਰ ਦਾ ਟੈਂਪਰੇਚਰ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਹੋਣਾ ਕੋਈ 46 47 ਹੋਏਗਾ, ਅੰਦਰ 45 ਤੱਕ ਹੋਏਗਾ, ਤੇ ਅੰਦਰ ਦਾ ਕਿੰਨਾ ਟੈਂਪਰੇਚਰ? ਅੰਦਰ ਦਾ ਇਸ ਟਾਈਮ ਆਪਣਾ ਹੈਗਾ 29.5 ਟੈਂਪਰੇਚਰ, 29.5। ਅਗਰ ਅਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਡਾਊਨ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਏ ਹੋਰ ਹੋ ਸਕਦਾ? ਕਿੰਨੇ ਪੱਖੇ ਚੱਲ ਰਹੇ ਇਹਨੂੰ? ਪੱਖੇ ਇਸ ਟਾਈਮ ਮੇਰੇ 3 ਚੱਲਦੇ। 3 ਚੱਲਦੇ ਪਏ ਆ। ਇਹ ਚੂਜ਼ਾ ਤੁਸੀਂ ਕਿੰਨੇ ਰੇਟ 'ਚ ਪਾਇਆ ਸੀਗਾ? ਇਹ ਚੂਜ਼ਾ ਅਸੀਂ ਪਾਇਆ ਹੈਗਾ 42 ਰੁਪਏ 'ਚ। 42 ਰੁਪਏ 'ਚ, ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜੀ, ਰੇਟ ਆ ਖੈਰ ਹੁਣ ਆਣ ਕੇ ਡਾਊਨ ਹੋਏ, ਪਹਿਲੇ ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ 80 ਰੁਪਏ 80 75 80 75 80 ਰੁਪਏ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਸੀ ਪਿਛਲਾ ਫਲਾਕ ਕੱਢਿਆ, ਉਸ 75 ਦਾ ਪਾ ਦਿੱਤਾ। ਅੱਛਾ, ਇਹ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਪਹਿਲੇ ਪੁੱਛਦੇ ਕਿ ਹੁਣ ਤੱਕ 13 ਦਿਨ ਜਿਹਨੂੰ ਕਿੰਨੇ ਦੀ ਤੁਸੀਂ ਦਵਾਈ ਚਲਾ ਦਿੱਤੀ ਹੁਣ ਤੱਕ? ਇਹਨੂੰ ਹੁਣ ਤੱਕ ਤਕਰੀਬਨ 1.5 ਲੱਖ ਦੀ ਦਵਾਈ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਨਾ ਚੱਲ ਗਈ ਆ। ਪੂਰੇ ਫਲਾਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਹਿਲੇ ਦਿਨ ਤੋਂ ਲਾ ਕੇ ਐਂਡ ਤੱਕ ਕਿੰਨੀ ਦਵਾਈ ਇਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਟੋਟਲ ਕਿੰਨੇ ਪੈਸਿਆਂ ਦੀ ਦਵਾਈ ਪੈ ਜਾਂਦੀ? ਅਗਰ ਤਾਂ ਆਪਣਾ ਫਲਾਕ ਨਾਰਮਲ ਟ੍ਰੇਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਗਰ ਤਿਆਰ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਹਾਂਜੀ, ਤਾਂ ਫਿਰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ 2 ਤੋਂ 2.5 ਲੱਖ ਦੀ ਜਾਂ 3 ਲੱਖ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਚੱਲ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਮੈਡੀਸਨ। ਅਗਰ ਵਿੱਚ ਜਿੱਦਾਂ ਕਿ ਆਈ ਵੀ ਹੋ ਗਈ ਅਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਅੰਦਰ ਦਾ ਕਿਸੇ ਦਾ ਬੁਖਾਰ ਵਗੈਰਾ ਜੋ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਉਹਦਾ ਡੌਕਸੀ ਵਗੈਰਾ ਦਾ ਕੋਰਸ ਦੇਣਾ ਪੈਂਦਾ ਹੈ, ਤਾਂ ਉਹਨੂੰ ਵਿੱਚ ਲੈ ਲਓ ਕੋਈ 5.5 ਲੱਖ ਦੀ ਨੋਰਮਲ ਦਵਾਈ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਨਾ ਆਪਣਾ ਕਹਿੰਦੇ ਬਿਮਾਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ 5 ਲੱਖ ਤੱਕ ਚੱਲ, ਮਤਲਬ ਕਿ ਅਗਰ ਬਿਮਾਰੀ ਆ ਜਾਏ ਤੇ ਉਹ 5 ਲੱਖ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚ ਜਾਂਦੀ ਆ, ਅਗਰ ਨਾ ਆਵੇ ਸਾਰਾ ਫਲਾਕ ਬਿਲਕੁਲ ਸਹੀ ਵੀ ਗੁਜ਼ਰ ਜਾਏ ਤਾਂ 2.5-3.5 ਲੱਖ ਦੇ ਉੱਤੇ ਥੱਲੇ ਦਵਾਈ ਚੱਲ ਜਾਂਦੀ ਲਾਜ਼ਮੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਦੇ 'ਚ ਵਿਟਾਮਿਨਸ ਵਗੈਰਾ ਵੀ ਕਾਫੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਇਮਿਊਨਿਟੀ ਬੂਸਟਰ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਇਸ ਵਜ੍ਹਾ ਨਾਲ ਉਹ ਇੰਨੇ ਪੈਸੇ ਲਾਜ਼ਮੀ ਲੱਗ ਜਾਂਦੇ ਆ। ਅੱਛਾ, ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਫੀਡ ਇਹਨੂੰ ਕਿੰਨੀ ਵਾਰੀ ਇੱਕ ਦਿਨ 'ਚ ਪਾਉਂਦੇ? 3 ਦਫਾ ਫੀਡ ਦੇ ਰਹੇ ਆ 24 ਘੰਟੇ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਸਵੇਰ 7 ਵਜੇ ਫੀਡ ਚਲਾਉਂਦੇ ਪਏ ਆ, ਅੱਛਾ ਜੀ, ਦੁਪਹਿਰ 3 ਵਜੇ ਫੀਡ ਚਲਾਉਂਦੇ ਪਏ ਆ, ਰਾਤ ਨੂੰ 11 ਵਜੇ ਫੀਡ ਚਲਾਉਂਦੇ ਪਏ ਆ। ਅੱਜ ਦੇ ਦਿਨ 'ਚ 13 ਦਿਨ ਤੇ ਕਿੰਨੀ ਫੀਡ ਖਾ ਰਿਹਾ 24 ਘੰਟੇ? 13 ਦਿਨ ਤੇ ਸਾਡੇ 30-32 ਬੈਗ ਫੀਡ ਖਾ ਰਹੇ, 30-32 ਬੈਗ। ਇਹ ਪਾਣੀ ਕਿੰਨੇ ਡਰਮ, ਕਿੰਨੇ 100 ਲੀਟਰ ਪੀ ਜਾਂਦਾ? ਪਾਣੀ ਸਾਡਾ ਪੀ ਰਿਹਾ 4500-5000 ਲੀਟਰ ਦੇ, 5000 ਲੀਟਰ। ਜਿੱਦਾਂ ਜਿੱਦਾਂ ਉੱਪਰ ਜਾਏਗਾ ਫੀਡ ਵਧੇਗਾ, ਉੱਦਾਂ ਜਿੰਨਾ ਪਾਣੀ ਵੱਧਦਾ ਜਾਏਗਾ। ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ ਜੀ। ਇਸ ਦੇ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਵਾ ਕਿ ਇਹਦੇ ਪੱਖੇ ਡੇਲੀ ਦੀ ਡੇਲੀ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਅੱਧਾ ਵਧਾਉਂਦੇ ਹੋ ਜਾਂ ਕਿਹੜੇ ਹਿਸਾਬ ਦਾ? ਹੁਣ ਚੂਜੇ ਦੇ ਟੈਂਪਰੇਚਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਆ, ਅੱਛਾ, ਜ਼ਰੂਰਤ ਪੈਂਦੀ ਜਿੰਨੇ ਪੱਖੇ ਦੀ ਉਹਨੂੰ ਆਉਂਦਾ, ਆਹਿਸਤਾ ਆਹਿਸਤਾ ਹਰ ਰੋਜ਼ ਪੱਖਾ, ਇੱਕ 2 ਦਿਨਾਂ 'ਚ ਇੱਕ ਪੱਖਾ ਵੱਧ ਗਿਆ, ਫਿਰ 2 ਦਿਨਾਂ 'ਚ ਇੱਦਾਂ ਪੱਖਾ ਵੱਧ ਗਿਆ, ਇਹ ਤਕਰੀਬਨ 24-25 ਦਿਨਾਂ 'ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਨਾ ਇਹ 9 ਦੇ 9 ਪੱਖੇ ਸਾਡੇ ਚੱਲ ਜਾਣੇ। ਬਿਲਕੁਲ ਟੈਂਪਰੇਚਰ ਦੇ ਸਿਰ 'ਤੇ ਜਿਵੇਂ ਜਿਵੇਂ ਟੈਂਪਰੇਚਰ ਹੈ ਇਹਨੂੰ 2 ਦੇਣਾ ਹੈ ਚੂਚੇ ਦੇ ਟੈਂਪਰੇਚਰ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ, ਮਤਲਬ ਕਿ ਭਾਵੇਂ ਸਾਨੂੰ ਇੱਕ ਪੱਖਾ ਚਲਾਉਣਾ ਪੈਂਦਾ ਭਾਵੇਂ ਸਾਨੂੰ ਸਾਰੇ ਚਲਾਉਣੇ ਪੈਂਦੇ ਆ, ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਟੈਂਪਰੇਚਰ ਮੇਨਟੇਨ ਕਰਨਾ। ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ। ਅੱਛਾ ਭਈਆ ਜੀ, ਐ ਮੈਂ ਦੇਖਿਆ ਬਾਹਰ ਤੁਸੀਂ ਪੈੜਾਂ ਬਦਲੀਆਂ ਵਾ, ਤਬਦੀਲ ਕੀਤੀਆਂ ਵਾ, ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਕੀ ਵਜ੍ਹਾ? ਕਿਉਂਕਿ ਹਜੇ ਉਹ ਠੀਕ ਸੀਗੀਆਂ, ਮਿੱਟੀ ਘੱਟਾ ਜਿਹੜਾ ਪੈਂਦਾ ਹੈਗਾ, ਨੇਰੀਆਂ ਵਗੈਰਾ ਆਉਂਦੀਆਂ, ਤ੍ਰੈਸ਼ਣ ਵਗੈਰਾ ਲੱਗਦੀ ਉਸ ਟਾਈਮ, ਉਹ ਫਲਾਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਾ
अपना मिट्टी कटा लो उन्दी करके पैड़ों में मिट्टी आ जाती है पानी बिल्कुल ना जो पानी है पूरी पैड़ में गिला नहीं कर पाँगा बिल्कुल सही चीज को फिर अंदर खुशकवा ली है खुशकवा रोकने वास्ते फिर अस चीज पैड़ा तब्दील करती है मतलब टेंपरेचर नहीं थी मेंटेन होता जिदी वजह तुम पैड़ा तब्दील कर दी बिल्कुल ठीक हो गया जी। अच्छा जी ए चूजा तुम टोटल कितना पाया इतने चूजा साढ़े अठाई हज़ार ये किन्नी फीट टोटल खा जाएगा टोटल खा जाएगा साढ़े अठारह सौ उन्नीस सौ बैग ए चाली रुपए पा के आपां किन्ने पैसों से तैयार हो जाएगा तकरीबन चाली रुपये तो सीधा हो गया तो उपर जी है सौ रुपए काफ़ी होंगी एक सौ चाली रुपये जमा तैयार हो जाएगा एक सौ चाली एक सौ पैंती रुपये तुम्हें हूँ तक किन्ने फलाक कढ़ दिते है मैं तकरीबन बारह तेरह साल हो गए तेरह साल कि फलाक कढ़ दिते हूँ तक अनगिनत कढ़ एफ सी आर कितों तक ली तुम एफ सी आर साढ़े तेती चौती तक ही ली है अजकल कितनी कर रही है अजकल तो गर्मी बहुत है जिदा कि पिछला फलाक बहुत मुश्किल फलाक से लेकिन माशाल्लाह शुक्र अल्लाह अलहमदुलिल्लाह के रब ने इधर दी है साढ़े तेती हज़ार शेयर करनी है माशाल्लाह जी उन्हें मसले भी आए थे काफ़ी आई बी वगैरह बहुत ज़्यादा सही अजकल कि मसले मिसाइल जा रहा है अजकल यही आई बी का ज़्यादा इशू आ रहा होर कोई मसला मिसाइल नहीं आ रहा चलो अल्लाह खैर करे। अच्छा जी ए तुसी जगह दी इनू पार्टीशन लगी हुई है वह दूसरी साइड से मैं देखा लगी हुई है यदि सेंटर से तुसी ब्रूडिंग कर दे शेड दे तकरीबन एदी जगह किड़े हिसाब ना बढ़ा दे डेली दी जगह हर एक दिन बाद छे बर्तन दे देने या दो दिन बाद बारह बर्तन दे देने गर्मी दे हिसाब नाल मतलब जिहड़ा वड्डा हुंदा ए वाले बर्तन जी जी बिल्कुल ए तुसी छे या बारह छे अठ दस इस तरीके दे बढ़ा इधर नूं भी छे दूसरी साइड नूं भी छे दोनों साइडां नूं बिल्कुल ठीक हो गया जी तो ये माशाल्लाह किन्ने दिन का तैयार हो जाएगा अपना जानवर इंशाल्लाह छत्तीस सैंतीस दिन तक जी साढ़े इक्कीस सौ इक्कीस है जी किन्ने बंदे तुसी इत्थे काम करदे हो इत्थे दो वर्कर रात नूं काम करदे ने दो दिन करते हैं चार वर्कर पंजवा कुक छेवां सुपर छे बंदे हो छिया बंद की किन्नी तनखा होंगी इतने वर्करा की तो वर्कर के हिसाब नी जिदा कि तेरह हज़ार हो गई बारह हज़ार हो गए इस तरीके सुपर की पैंती तो तीह तो बत्ती चाली तक हो गए चलो माशाल्लाह जी बिल्कुल सही। अच्छा जेडे तुसी जदों फलाक खत्म हो जाता उदो तुसी कराने चल जाते हो तो तनखा ताड़ी रेगुलर चलती रहती या ताड़ी फलाक ते एंड हो जाती फिर अगले फलाक ते नहीं तनखा जी साड़ी चलती रहती है जानि कि फलाक के दिनों जिन्हों जिदन साड़ा फलाक तैयार हो जाता ना उदो उस दिन से साड़ा हिसाब हो जाता असं हिसाब लगे घर चले जाने वो साड़ियाँ छुट्टियां बन दियाँ फलाक दियाँ छे सही छे छुट्टियां कर दें लेकिन साड़ी हाजरियाँ जी लगती रहनी। अच्छा जो कैचिंग करते हो तुम गड्डिया भरानी लास्ट से आलवेट से आलवेट कराते हो ना पिंड अपना आपका ही मेरे ख्याल इतने लग्या होया आलवेट लग्या होया उदो तुम छे बंदे ही इतने काम करते हो या उदो एक्स्ट्रा लेबर आती है एक्स्ट्रा लेबर वो तुम डेली बेस से मंगाते हो या किसी दूसरे फार्म तो भी रात में उन्होंने काम करना तो जिनी उन्होंने दिहाड़ी खत्म होगी उन्ने से बिल्कुल सही हो गया तो तुम वाशिंग कर तक तुम काम करना या तुम कैचिंग करा के खत्म होनी है मुंडिया ने बारो लेबर मंगाई थी कैचिंग उन्होंने करवा देनी है हाँ जी बरादा गड्डिया ने चक जाना असी वाशिंग कर तुसी वाशिंग करके फिर खत्म जी। अच्छा ए नीचे बरादा पाया किन्ने इंच है वाला जिन तू भी कहें कोई शैलर कहें चावल का छिलका होंगे बेसिकली दोस्तों दिखा ही दई है देखो ये चावल का छिलका हों किन्ने इंच तक पाया नीचे ए दो तो ढाई इंच। अच्छा तुम रैकिंग कर दौ थले जो जानवर के किन्नी बारी कर दो एक दिन एक दिन एक दफा अगर फर्ज करो किसी भी चीज नमी अगर एक्स्ट्रा हो जाती है तो बरादा गिला हो जाता उदो की मुतबादल कर दो कोशिश करने कि दो दफा रैकर करिए अगर दो दफा रैकर करके नहीं कम आने फिर सुखा बरादा जो बहरों मंगा लेगा। अच्छा जी उनके उत्ते सुटकर मिक्स कर लेगा दो तीन दिन दो दो बारी रैकर मार के खुश्क हो जाता अगर ज्यादा गिला फिर चक के बाहर कड़ना पड़ता है गिले के नाल इन्हों कोई मसला मसाइल ही बनता जान लो कि बीमारियां इन्होंने अटैक कर अपना काफ़ी बीमारियां आई एक तो चूजा बहुत ज़्यादा खराब हो जाता है फिर बुखार नजला ट्रेजा वगैरह फिर काक्सी आई एक बीमारी है हाँ जी अंतड़िया ही खून आ जाता है ना काक्सी बिल्कुल सही हो गया जी तो ठीक है दोस्तों तकरीबन मेरे ख्याल से हाँ एक चीज़ रह गई बहुत अगर यहोजा शैड बना हो हाइट कि हाइट हैगी अठ फुट साढ़े चार सौ फुट और पचवंजा फुट दोस्तों साढ़े चार सौ फुट लंबा पचवंजा फुट चौड़ा और अठ फुट उच्चा ये अगर आप शैड बना हो किन्ने पैसे लग जाएंगे इस टाइम तक तकरीबन अगर जमीन आपकी हो हाँ जी अगर पट्ठा छट्ठा या दिता छट्ठा फिर भी तकरीबन एक करोड़ बीस लाख का खर्चा है एक करोड़ बीस लाख अगर सब कुछ आपका हो ना हो फिर जमीन का तो पैसे पक्के होंगे ही नहीं किसी जगह से कोई रेट है किसी जगह से कोई रेट है जमीन तो अलावा मतलब सवा करोड़ डेढ़ करोड़ ये ना ही एक होर भी चीज़ दोस्त एक होर चीज़ दोस्तों दसते चलिए कि ये हर चीज़ का फर्क आ जाता वा
ਤੁਸੀਂ ਛੱਤ ਕਿਹੜੀ ਪਾ ਰਹੇ ਹੋ ਉਹਦੇ 'ਚ ਫਰਕ ਆ ਜਾਣਾ, ਉੱਤੇ ਉਹਦੇ 'ਚ ਜਿਹੜੇ ਥਰਮੋਬੋਲ ਪਾ ਰਹੇ ਹੋ ਉਹਦਾ ਫਰਕ ਆ ਜਾਣਾ, ਇਹਦੇ 'ਚ ਫਰਸ਼ ਕਿਹੜਾ ਲਗਾ ਰਹੇ ਹੋ ਇਹਦੇ 'ਚ, ਮਤਲਬ ਇਸ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹਾਂ ਇੱਕ 1.25 ਕਰੋੜ ਤੋਂ ਲੱਗ ਕੇ ਤਕਰੀਬਨ 1.25 ਕਰੋੜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ੈੱਡ ਤਿਆਰ ਹੁੰਦਾ। ਇਹਦੇ 'ਚ ਹੁੰਦੀ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ, ਇਹ ਪਿੱਲਰ ਹੀ ਆ ਸੈਂਟਰ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਇਹ ਪਿੱਲਰਾਂ ਦੇ ਖਰਚੇ ਦਾ ਹੀ ਬੜਾ ਫਰਕ ਆ ਜਾਂਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਦੀ ਨੀਚੇ ਬੇਸਮੈਂਟ ਕਰਨੀ ਆ। ਕਈ ਦੋਸਤ ਇਹਨੂੰ ਡਬਲ ਪੋਰਸ਼ਨ ਵਾਸਤੇ ਪਿੱਲਰ ਤਿਆਰ ਕਰਦੇ, ਕਈ ਸਿੰਗਲ ਸਟੋਰੀ ਵਾਸਤੇ ਹੀ ਤਿਆਰ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਆ, ਇਹਦੇ 'ਚ ਵੀ ਫਰਕ ਆ ਜਾਂਦਾ। ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਇਹਦੀ ਕੰਸਟਰਕਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਰਕ ਆ ਜਾਂਦਾ। ਇਹ ਦੇਖੋ ਦੋਸਤੋ, ਇਹ ਵਾਲੀਆਂ ਪੈਡਾਂ ਤਬਦੀਲ ਕੀਤੀਆਂ, ਇਹ ਲਗਾਈਆਂ ਨਵੀਆਂ ਪੈਡਾਂ, ਇਹ ਨੀਚੇ ਡਬਲ ਐਂਗਲ ਲੱਗਿਆ ਹੋਇਆ ਔਰ ਇਹ ਚਾਦਰ ਉੱਪਰ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਆ। ਇਹ ਪੁਰਾਣੀਆਂ ਪੈਡਾਂ ਕੱਢ ਕੇ ਰੱਖੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ। ਠੀਕ ਹੈ ਦੋਸਤੋ, ਵੀਡੀਓ ਅੱਛੀ ਲੱਗੇ ਲਾਈਕ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਿਓ, ਦੋਸਤਾਂ ਨਾਲ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਿਓ। ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਚੈਨਲ 'ਤੇ ਨਵੇਂ ਆ, ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰਿਓ ਔਰ ਬੈਲ ਆਈਕਨ ਨੂੰ ਲਾਜ਼ਮੀ ਪ੍ਰੈਸ ਕਰਿਓ, ਤਾਂ ਕਿ ਹੋਈਆਂ ਵੀਡੀਓ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੁਬਾਰਾ ਵੀ ਮਿਲਦੀਆਂ ਰਹੇ। ਦੋਵਾਂ ਯਾਦ ਰੱਖਿਓ ਜੀ, ਅੱਲਾ ਹਾਫਿਜ਼।